चावल ड्रायर देखना जाएंगे कैसा है आज। मेरे पास फ्रेंड कोई ब्लेड वगैरह नहीं है सही। ये देख सकते हैं आप चाबा का हेयर ड्रायर। ये है अमेज़ॉन से परचेज़ किया है और देखना चाहेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। ऐसे मिल जाता है कि पैकिंग अच्छी नहीं है, ये देख सकते हैं। और दो इसकी में और डोरी काफ़ी सही है। चलो ओके बहन, ये चावल उसके इस्तेमाल के। चलो थैंक यू।